औरतें किसी भी आदमी को करवाने के लिए कैसे आकर्षित करती है? मीठी बातों से और इशारों से। क्या खिलाकर करने से बिल्कुल भी बच्चे पैदा नहीं होते हैं? आंवला खिलाकर। किस पोजीशन में सील आसानी से तोड़ा जा सकता है? डॉगी स्टाइल में। किस लड़कियां सबसे ज्यादा बुरे लोगों से करवाना पसंद क्यों करती है? बूढ़े लोगों का औजार मोटा होता है और उनको ज्यादा एक्सपीरियंस भी रहता है, इसलिए किस पोजीशन में सील आसानी से तोड़ा जा सकता है? जोर जोर झटके देने से।